हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहित शर्मा और आप देख रहे हैं आर्ट गुरु मोहित शर्मा यूट्यूब चैनल। तो इस वीडियो में हम देखेंगे आज एक स्ट्रीट सिंगर को हम देखेंगे और सुनेंगे किस तरह से मैं उनकी फ़ोटोग्राफ्स बनाता हूं और वो गाना गाती हैं। बहुत ही सुंदर आवाज़ है। तो ये वीडियो थोड़ी सी अलग होने वाली है क्योंकि इसमें आप सिंगिंग और आर्ट दोनों एक साथ देखेंगे। एक स्ट्रीट सिंगर हैं जो बहुत ही अच्छा गाना गाती हैं और उनको मैं यहाँ पे बहुत ही खूबसूरत आवाज़ के साथ यहाँ पे आपको ड्राइंग देखने को मिलेगी। तो चलिए देखते हैं इस वीडियोस को। और अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ये चैनल इसी तरह आर्टिस्टों को प्रमोट करता रहेगा आगे भी, तो ज़रूर से देखिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना।